Hello dear students, greetings of the day. Welcome to today's class 6 on the topic matter in our surrounding. So in our last class we had already discussed about different states of matter and interconversion of states of matter. And including that we had already discussed about the temperature and time graph, right? So in today's class we'll be discussing something very different. In last class we had discussed how solid converts into liquid and liquid converts into gas, right? So my question is, can solid be directly converted into gaseous state without going through its liquid state, or else can gas directly be compressed and converted back to the solid state without going through the liquid state? We all know that at our homes LPG cylinder is present, right? LPG means liquid petroleum gas. So what is there in the cylinder? The gas is compressed and liquefied. So gas is converted into liquid form and then it is filled into the cylinders. So gas can be converted into liquid state. अब now जो हमने generalized चीजें पढ़ी हुई है, right? That solid से liquid हो जाएगा, then from liquid it goes to gaseous state, gas से वापस liquid, liquid to solid. क्या इसके अलावा can the state of matter convert from solid to gaseous state directly? So in the today's class you'll get the answer to this questions. Today's topic is this only. Conversion of solid state of matter into gaseous state of matter and back from the gaseous state to solid state of matter directly. So let's check out how it happens. Here is a small diagram which shows an experiment in which we are going to convert some solid into gaseous state directly. So let me explain the diagram in short. जो भी ये वीडियोस देख रहे हैं आप लोग प्लीज ये डायग्राम अपने नोटबुक में जल्दी से बना लीजिए while I explain it. Fine. So again there is a tripod stand with a burner at the bottom. Wire gauge is there. Wire gauge के ऊपर china dish रखी हुई है. This is the labeling china dish. So you have to label tripod stand, burner, wire gauge. I am not writing the labelings. You need to write it. But and this is china dish. China dish क्या होता है? It is a kind of crucible जो clay material से बनता है basically. जो heat को evenly स्प्रेड करता है. जहां भी फायर गोइज का भी पर्पस यही है, अगर बर्नर से हम हीट करते हैं तो बर्नर से क्या होगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट पे हीटिंग होगा. सो हीट को इक्वली स्प्रेड करने के लिए वी प्लेस अ वायर गोइज. वायर गोइज के ऊपर हमने चाइना डिश रखी है सो दैट जो हमारा इक्विपमेंट है वो सिर्फ सेंट्रलाइज लोकेशन पे हीटअप ना हो, थ्रू आउट वो हीट हो. फाइन. सो चाइना डिश इसके लिए यूज होती है टू स्प्रेड द हीट इवनली. चाइना डिश के ऊपर ये जो है ये इन्वर्टेड फनल है. इन्वर्टेड फनल मतलब क्या, तो देखा होगा आप लोगों ने इस तरीके से एक तेल को किसी नैरो बर्तन में डालने के लिए कई दुकानदार इसको यूज करते हैं. इस तरीके से टेढ़ा होता है थोड़ा उसका नाम, दुकानदार इसको यूज करते हैं. कई बार यहाँ पे कुछ हैंडल सा लगा होता है या सिंपली ऐसे होता है, तो ये फनल होता है. इसके अंदर छन्नी सीव छन्नी लगी होती है जिससे डायरेक्टली हमारा यहाँ से हम ऑयल डालते हैं बड़े प्रोपोर्शन में और वो एक नैरो सी ओपनिंग के अंदर इजिली फिल हो जाता है. ठीक है, तो इसी फनल के शेप में कुछ हमारे पास ग्लास का इक्विपमेंट है जिसको इन्वर्ट करके उल्टा करके रखा हुआ है, मीन्स इस पोजिशन में. ठीक है, इस तरीके से. ओके, सो इन्वर्टेड फनल. सो दिस इज योर इन्वर्टेड फनल. इन्वर्टेड फनल के ऊपर लगाया हुआ है कॉटन वुल. सो कॉटन वुल क्या है, बेसिकली कॉटन ही है जो हमने यहाँ पे यूज किया हुआ है. तो कॉटन वूल क्यों यूज किया है, सो दैट द वेपर्स ऑफ द सब्सटेंस डू नॉट एस्केप फ्रॉम द इन्वर्टेड फनल. ठीक है, अब इन्वर्टेड फनल ही क्यों यूज किया, लेट्स सी दैट. नीचे यहाँ पे इफ यू ऑब्जर्व कुछ बॉटम पे सब्सटेंस रखा हुआ है, कुछ मटेरियल है यहाँ पे. लेट मी यूज अनदर इंक सो दैट आपको क्लियरली चीजें दिख सके. ओके, सो दीज लेबलिंग्स अब जो मैं यहाँ पे लिखने वाली हूँ, यू हैव टू राइट ऑल दीज ऑन द राइट हैंड साइड इटसेल्फ. फॉर अ बेटर एक्सप्लेनेशन आई एम यूजिंग माय लेफ्ट हैंड साइड. ठीक है, ओके. सो दिस मटेरियल विच आई हैव प्लेस्ड एट द बॉटम, ये एक ऐसा सब्सटेंस जो सॉलिड पाउडर के फॉर्म में प्रेजेंट है. अब फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे यूज किया है आयोडीन. आयोडीन एक एलिमेंट है, ठीक है, जो टाटा शुद्ध नमक में भी होता है. एक चम्मच आयोडीन सुई की नोक के बराबर आयोडीन हम सबके हेल्थ के लिए जरूरी है, ये आपने जरूर एडवर्टाइजमेंट में देखा और सुना होगा. सो वही आयोडीन है जो हमने यहाँ पे यूज किया है इन द सॉलिड फॉर्म. ठीक है, अब जैसे ही हमने इसको हीट करना शुरू किया तो चाइना डिश की हेल्प से क्या हो रहा है, हीटिंग थ्रू आउट हो रही है. तो हर जगह से आयोडीन हीट होना शुरू होगा.
After few seconds, we'll observe that इस इन्वर्टेड फनल के अंदर पूरा व्हाइट वेपर, सॉरी व्हाइट नहीं, वॉयलेट वॉयलेट कलर के वेपर हमें दिखने लगेंगे, ठीक है। तो पूरा का पूरा वेपर से भर जाएगा ये। जब ये वेपर से भर गया है तो थोड़ी देर बाद जब ऊपर वेपर जाएगी, हम ऊपर के पोर्शन में ऑब्जर्व करेंगे कि ये वॉयलेट ब्लू कलर के वेपर जो है यहाँ पे कंडेंस होके अक्यूमुलेट हो गए एट द टॉप। ये जो आपको एरिया दिख रहा है ये क्या है, ये वेपर्स है, आयोडीन वेपर्स। ओके, सो दीज आर आयोडीन वेपर्स और यहाँ पे आयोडीन कंडेंस होके जम चुका है। इन्वर्टेड फनल का यही यूज है। अगर हम इसकी जगह कोई और इंस्ट्रूमेंट यूज करते तो चांसेस वर देयर कि वो थ्रू आउट पूरा गर्म हो जाए, ठीक है। तो चीजें कंडेंस नहीं हो पाएंगी ऊपर की जगह पर। कंडेंसेशन होने के लिए जगह ठंडी होनी चाहिए, ये हम ऑलरेडी पिछले वीडियो में जान चुके हैं। तो इन्वर्टेड फनल का पर्पज यही है यूज करने का कि ऊपर की सतह, उसकी ऊपर का टॉप पोर्शन जो है वो थोड़ा सा कूलर रहे एज कम्पेयर टू बॉटम पोर्शन, सो दैट वहां पे हमारे वेपर्स अक्यूमुलेट हो सके कंडेंस होने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पे इस एक्सपेरिमेंट से हमने ऑब्जर्व किया कि हमारा जो सॉलिड था, जो मैटर एक सॉलिड फॉर्म में था, वो डायरेक्टली ऑन हीटिंग विदाउट गोइंग इनटू लिक्विड स्टेट हैज गॉट कन्वर्टेड इनटू इट्स वेपर्स। और वेपर्स को जब ऊपर जाके ठंडा किया तो वो विदाउट गोइंग थ्रू द लिक्विड स्टेट अगेन वो कन्वर्ट हो गई है सॉलिड फॉर्म में। इस इन्वर्टेड फनल के अंदर कहीं भी हमें कोई भी लिक्विड का ड्रॉपलेट नहीं दिखता है, ना कि नीचे इस सॉलिड बॉर्डर के पास ये वेट नहीं फील होता है, ना ही ऊपर कहीं या वॉल्स के पास अपर पोर्शन पे कहीं भी कुछ वेट नहीं मिलता है, ठीक है। सो इट मींस दैट वहां पे कुछ भी लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हुआ है, सिर्फ सॉलिड टू गैस एंड गैस टू सॉलिड। सो द प्रोसेस ऑफ कन्वर्शन ऑफ सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर डायरेक्टली इन टू इट्स गैसियस स्टेट इज नोन एज सब्लिमेशन, ठीक है, सब्लिमेशन। तो हमारा सॉलिड जब डायरेक्टली उसकी गैसियस स्टेट ऑफ मैटर में कन्वर्ट होता है तो उस प्रोसीजर को हम लोग सब्लिमेशन बोलते हैं, एंड द वाइस वर्सा प्रोसीजर विच इज हैपनिंग इज ऑल्सो नोन एज सब्लिमेशन। तो सॉलिड टू गैस जाए या गैस टू अगेन बैक सॉलिड आ जाए तो हम इस प्रोसेस को नाम देते हैं सब्लिमेशन, ठीक है, सब्लिमेशन। अब ये सब्लिमेशन जो प्रोसेस है इसमें जो चीजें इंक्लूड होती है इनको भी हमने नहीं मतलब साइंटिस्ट ने कुछ नाम रखा है, लेट मी टेल यू दोस्त। जो नीचे सॉलिड स्टेट ऑफ मैटर में ओरिजिनली मैटर प्रेजेंट है सॉलिड स्टेट में, दैट मैटर विच इज गोइंग टू बी डायरेक्टली कन्वर्टेड इनटू गैसियस स्टेट ऑन हीटिंग इज नोन एज सब्लाइम सब्सटेंस, इज नोन एज सब्लाइम सब्सटेंस, ठीक है। आप लिख लीजिए द सॉलिड which directly converts into its gaseous state of matter on heating is known as sublime substance, whereas the solid which is obtained from its gaseous state on cooling is known as sublimate, is known as sublimate, okay. So sublimate is a substance which is obtained on cooling the gaseous state of matter, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं ऑन कंडेंसेशन ऑफ गैस डायरेक्टली इनटू सॉलिड स्टेट इज द सब्सटेंस ऑब्टेंड इज नोन एज सब्लिमेट, दिस इज सब्लाइम। सब्लाइम सब्सटेंस हमारे कौन से होते हैं, अब पहला तो ऑप्शन जो एग्जांपल है वो आपके सामने, आयोडीन इज सब्लाइम सब्सटेंस, ठीक है, आयोडीन सब्लाइम सब्सटेंस है। इसके अलावा NH4Cl इज नथिंग बट अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड एक व्हाइट कलर का सॉल्ट है जो हमारे पास अवेलेबल होता है मार्केट में, ये है एक सब्लाइम सब्सटेंस। आयोडीन जो है ये पर्पल कलर का होता है, वॉयलेट कलर के क्रिस्टल्स आपको यहाँ ऑब्टेन होंगे उसके जब वो सब्लिमेट हो जाएगा तो। इसके अलावा वी हैव नैप्थलीन बॉल्स। नैप्थलीन क्या होता है, नैप्थलीन बॉल्स को हम डांबर गोली के नाम से जानते हैं, ठीक है, नैप्थलीन बॉल्स या फिर मॉथ बॉल्स भी बोलते हैं, MOTH मॉथ, जो क्लॉथ खाता है वो वाला कीड़ा। तो कपड़ों में हम लोग व्हाइट कलर की एक डांबर गोली डाल के रखते हैं जनरली, जब बहुत ज्यादा पुराने कपड़े कहीं होते हैं जमा, ठीक है, दीवान वगैरह के अंदर या बड़े से ट्रंक पेटी में वगैरह डाल के रखते हैं, तो वो जो व्हाइट कलर की गोली है उसी को नैप्थलीन बोलते हैं, जिसको आप डांबर गोली के नाम से जानते होंगे बिकॉज इट कम्स फ्रॉम द कोल टार, इसलिए वो डांबर उसका नाम है, डांबर गोली, फाइन। तो नैप्थलीन बॉल इज अगेन अ सब्लिमेबल सब्सटेंस,
राइट, आजकल कलरफुल फॉर्म्स में मिलती है ये बहुत सारे. नेक्स्ट वी हैव एंथ्रासीन. एंथ्रासीन एक कार्बन वाला कंपाउंड है जो अगेन सब्लिमेबल सब्सटेंस है. ANTHRACENE, एंथ्रासीन. ठीक है, तो इस तरीके से कुछ एग्जांपल्स है हमारे पास सब्लिमेबल सब्सटेंसेस के. फाइन, इसके अलावा वी हैव ड्राई आईज ऑल्सो. ड्राई आईज, ये ड्राई आईज क्या होती है ये हम इन डिटेल स्टडी करेंगे. सो ड्राई आईज इज ऑल्सो अ सब्लिमेबल सब्सटेंस. फाइन, अब एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपका जब गैस वापस सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो इस प्रोसेस को डिफ्रॉस्टेशन भी बोला जाता है. फ्रॉस्टिंग एंड डिफ्रॉस्टिंग. ठीक है, तो आप कंफ्यूज ना होइएगा, इट्स वन एंड द सेम थिंग, सब्लिमेशन. क्लियर? सो आई होप डेफिनेशन आपने तीन डेफिनेशन मेंशन कर लिए, सब्लिमेशन, सबलाइम एंड सब्लिमेट. फाइन, सो विद दिस वी एंड द एक्सपेरिमेंट विच शोज द कन्वर्शन ऑफ सॉलिड स्टेट इंटू गैशियस स्टेट और गैशियस स्टेट इंटू सॉलिड स्टेट डायरेक्टली विद एग्जाम्पल. एंड लेबलिंग्स क्लियर है विद द पर्पज. कॉटन वुल का क्या पर्पज है, इन्वर्टेड फनल का क्या पर्पज है, चाइना डिश का क्या पर्पज है, वायर ग्वेज का क्या पर्पज है. सो इफ इन योर सिलेबस समवन आस्क यू द प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन, सो दिस विल बी द एक्सपेरिमेंट इन विच द प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन विल बी containing such kind of questions. So what is the purpose of these all different things? The definitions may be included, the examples may be asked. So everything needed to be jot down in your notebooks. Fine, okay. So dear students, here is the complete summarization of the things that we have learned till now. So ये जो आपका diagram है इसका जल्दी से आप लोग screenshot लेकर अपने notebooks में बना लीजिए. So this diagram depicts interconversion of states of matter. So you can see clearly that liquid is getting converted. Sorry, solid से शुरू करते हैं. Solid is getting converted into liquid through the two processes, which are melting or fusion. दोनों one and the same thing है. ठीक है? फिर liquid हमारा gas में बदलता है through vaporization or boiling. फिर gas वापस liquid में बदलती है through condensation. Liquid then again converts into solid through solidification or freezing. And solid converts into gas or gas converts into solid through the same procedure which is named as sublimation. So till here we have learned the interconversion of states of matter with the help of a factor which is temperature. So now हमारा temperature वाला interconversion यहीं पे accomplish होता है. अब second factor जब हम study करेंगे which is pressure, we have to maintain something constant. Can you answer what? Exactly. We need to keep temperature constant. ठीक है? But before moving to that, let me teach you something important, which is known as specific heat. अब क्या किसी ने सोचा है कि जो amount of heat हमें एक एक degree से temperature बढ़ाने के लिए, जैसे ही हम नीचे से किसी चीज को heat दे रहे हैं, है ना? तो उस सब्सटेंस का सपोज सॉलिड में कुछ है तो उसका टेम्परेचर बढ़ रहा है धीरे धीरे, तब जाके वो लिक्विड में कन्वर्ट होती है. जब लिक्विड में कन्वर्ट हो रही होती है तो अपने मेल्टिंग पॉइंट पे हीट जो एब्जॉर्ब करी उसको हमने लैटेंट हीट नाम दिया हुआ है, जिसका कुछ अमाउंट होगा स्पेसिफिक, राइट. लेकिन उस टाइम टेम्परेचर ग्राफ में अगर आपको याद हो तो उस ग्राफ में जब हमारा टेम्परेचर यहाँ कॉन्स्टेंट था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो हीट बढ़ रही है तो ये जो हीट एब्जॉर्ब हो रही है इसको भी तो कुछ बोलते होंगे, इसका भी कुछ नाम होगा. कुछ तो हीट एब्जॉर्ब हो रहा है तभी तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, एक डिग्री, दो डिग्री, चार डिग्री, दस डिग्री, राइट. सो दैट पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ हीट इज नोन एज स्पेसिफिक हीट. स्पेसिफिक हीट, ठीक है, दैट पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ हीट इज नोन एज स्पेसिफिक हीट. तो स्पेसिफिक हीट एक ऐसा अमाउंट ऑफ हीट है जिसकी वजह से हमारा सब्सटेंस का, हमारे सब्सटेंस का टेम्परेचर बढ़ते जाता है, ठीक है. स्पेसिफिक हीट, मेंशन इट इन योर नोटबुक्स, स्पेसिफिक हीट. हम लोग इसके कुछ एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल्स भी करेंगे विच इज नॉट पार्ट ऑफ योर एनसीईआरटी सिलेबस, बट इट मे बी हेल्पफुल टू गो थ्रू सम कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स. एंड यस, स्टेट बोर्ड के अगर कोई स्टूडेंट्स है जो ये वीडियोज देखते हैं तो उनको ये न्यूमेरिकल जो है बहुत हेल्प करेंगे, जो उनके टेंथ के सिलेबस में हीट चैप्टर में फिजिक्स में थोड़ा सा इंक्लूडेड है ये पार्ट, ठीक है. सो बेटर है कि अभी से अंडरस्टैंडिंग उसकी ले ली जाए तो आगे हेल्प हो जाएगी, ठीक है. सो स्पेसिफिक हीट इज द अमाउंट ऑफ हीट विच इज यूज अप बाय द यूनिट मास ऑफ अ सब्सटेंस टू रेज इट्स टेम्परेचर बाय 1 डिग्री सेल्सियस, ठीक है. सो हम लोग हमेशा यूनिट, सिंगल यूनिट की बात करते हैं. यूनिट मास टेम्परेचर 1 डिग्री से बढ़ेगा, ठीक है. और तो अब अगर हम लोग हीट को
हम लोग डिफाइन करते हैं टर्म्स ऑफ जूल। हीट का यूनिट क्या होता है? जूल। तो अगर हम जूल में हीट को डिफाइन करते हैं और हम लोग मास लेते हैं हमारा केजी में, और हमारा टेम्परेचर तो बढ़ ही रहा है पर डिग्री सेल्सियस, पर डिग्री सेल्सियस, राइट? तो डेफिनेशन ऑफ स्पेसिफिक हीट क्या होगी? द अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड इन जूल या फिर यूज्ड अप बाय एनी सब्सटेंस इन जूल, ठीक है? द अमाउंट ऑफ हीट रिक्वायर्ड इन जूल बाय 1 kg ऑफ अ सब्सटेंस टू इंक्रीज इट्स टेम्परेचर बाय 1 degree सेल्सियस इज नोन एज स्पेसिफिक हीट। सो आई एम रिपीटिंग, स्पेसिफिक हीट इज द अमाउंट ऑफ हीट इन जूल्स रिक्वायर्ड बाय 1 kg ऑफ अ सब्सटेंस बाय टू रेज इट्स टेम्परेचर बाय 1 degree सेल्सियस। सो स्पेसिफिक हीट का यूनिट क्या बना? जूल। कब लग रहा है? पर केजी डिग्री सेल्सियस, ठीक है? दिस इज द यूनिट ऑफ स्पेसिफिक हीट। नाउ स्पेसिफिक हीट इज डिनोटेड बाय लेटर सी, कैपिटल लेटर सी, और एल्स स्पेसिफिक हीट इज ऑल्सो समटाइम्स डिनोटेड बाय लेटर एस, is also denoted by letter S, ठीक है? अब ये जो specific heat का amount है, ये generally हर substance के लिए constant है, जब वो एक particular state of matter पे है। तो हम लोग का जब कोई solid heat up होता है, ठीक है? तो धीरे धीरे जब वो solid से गर्म होते होते liquid transformation की तरफ जाता है, तो initially उसको जो temperature, जो heat वो absorb कर रहा है, अपना temperature increase करने के लिए, that will be very different from the heat at the end which it will be absorbing to get converted into another state, ठीक है? ऐसा क्यों होता है? The reason is very simple, interparticulate forces of attraction, interparticulate spacing. जैसे हम heat कर रहे हैं, तो generally ये heat जो है, specific heat का amount constant रहना चाहिए throughout, right? अगर कोई fixed solid state में matter है, तो throughout वो same heat absorb करना चाहिए, but प्रैक्टिकली इट डजेंट हैपन। थोड़ा थोड़ा कहीं ना कहीं चेंजेस आता है, जस्ट बिकॉज क्योंकि जब हम किसी चीज को हीट करते हैं तो उसके पार्टिकल्स का इंटर पार्टिकुलेट स्पेस और फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन चेंज हो रहा है, तो इन इंटरेक्शन की वजह से उनका जो एब्जॉर्प्शन ऑफ हीट का कैपेसिटी है, दिस ऑल्सो चेंजेस बाय अ बिट, ठीक है? थोड़ा थोड़ा चेंज होता है, ज्यादा नहीं, अप्रोक्सीमेटली इट रिमेन्स द सेम थ्रू आउट, राइट? नाउ लेट्स मूव अहेड टू आवर नेक्स्ट टॉपिक, कन्वर्शन, इंटर कन्वर्शन ऑफ स्टेट्स ऑफ मैटर विद दी हेल्प ऑफ प्रेशर। अब यहाँ पे हमें प्रेशर बदलना है, तो हम लोग क्या कॉन्स्टेंट रखेंगे? हम लोग यहाँ पे टेम्परेचर को कॉन्स्टेंट लेके चलेंगे, ठीक है? सो आवर टेम्परेचर विल रिमेन कॉन्स्टेंट, फाइन। और हम लोग क्या करेंगे? हम प्रेशर को वैरी करेंगे, ठीक है? द टेम्परेचर विल रिमेन कॉन्स्टेंट एंड प्रेशर विल वैरी। सो अब मेरे पास एग्जाम्पल है ड्राई आइस का। सो वॉट इज ड्राई आइस एक्चुअली? ड्राई आइस इज नथिंग बट सॉलिडिफाइड CO2, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, CO2, जो सॉलिड फॉर्म में CO2 है, इसको हम ड्राई आइस बोलते हैं। अब आइस क्यों और ड्राई क्यों? द रीजन इज वेरी क्लियर। CO2 गैस को जैसे ही हम लोग कॉम्प्रेस करते हैं, मतलब कि उसको प्रेशराइज करते हैं बाय कीपिंग इट्स टेम्परेचर कॉन्स्टेंट टू अ वेरी लो वैल्यू, हम लोग गैस को ऑब्वियसली अगर हाई टेम्परेचर पर रखेंगे तो पार्टिकल्स के पास काइनेटिक एनर्जी ज्यादा होगा और वो गैशियस स्टेट में ही रहेगा मैटर, इसलिए हमें क्या करना है? अगर उसको नीचे के स्टेट में लाना है तो टेम्परेचर और काइनेटिक एनर्जी रिड्यूस करके रखना होगा। सो टेम्परेचर विल बी केप्ट कॉन्स्टेंट टू अ वेरी लो वैल्यू। अब ऐसी कंडीशन में जब हम लोग CO2 गैस को कंप्रेस करते हैं, उसको प्रेशराइज करते हैं, प्रेशर कितना? तो 70 times मोर देन द नॉर्मल एटमोस्फेरिक प्रेशर। सो नॉर्मल एटमोस्फेरिक प्रेशर से अगर हम 70 times ज्यादा उस पर प्रेशर डालेंगे, तो ये हमारा CO2 गैस जो है, ये डायरेक्टली ट्रांसफॉर्म हो जाएगा इनटू इट्स सॉलिड फॉर्म। इट डज नॉट गो थ्रू द लिक्विड फॉर्म, हेंस इट डज नॉट वेट द सरफेस, एंड सो इट इज नोन एज ड्राई। और ये सॉलिड फॉर्म में आता है तो ये बहुत ज्यादा ठंडा रहता है, विच इज यूज टू डीप फ्रीज द फूड, टू प्रिजर्व फूड। जब आप आइसक्रीम पार्लर जाते हो और वो जो उसका फ्रीजर है वो खोलोगे जिसमें आइसक्रीम्स होती है, तो क्या दिखता है? एकदम धुआं धुआं निकलता है, राइट? क्यों धुआं निकल रहा है? अंदर तो आइस दिख रही है, हमें बहुत ठंडा लग रहा है, पर धुआं निकल रहा है ना, आपके लिक्विड वेट फील हो रहा है, हम हाथ भी डालेंगे तो हमें गीला नहीं लगता है, क्योंकि वो एक्चुअली ड्राई आइस होती है, ना कि हमारी नॉर्मल आइस, ठीक है? सो ड्राई आइस इज यूज टू डीप फ्रीज द फूड, सो इट इज नोन एज आइस। ठंडी रहती है, ड्राई इसलिए क्योंकि इट डायरेक्टली कन्वर्ट्स फ्रॉम सॉलिड टू गैशियस स्टेट एंड गैशियस टू सॉलिड स्टेट विदाउट गोइंग थ्रू द लिक्विड स्टेट एंड विदाउट वेटिंग द सर्फेस। सो दिस इज अ वेरी गुड गिव रीजन why सॉलिड CO2 इज नोन एज ड्राई आइस। नोट इट डाउन, why ड्राई सॉलिड CO2 इज नोन एज ड्राई आइस, ठीक है? आंसर अभी मैंने बताया है, ठीक है? कितना प्रेशर देते हैं? 70 times मोर देन द एटमोस्फेरिक प्रेशर अप्लाई करते हैं इस पे। तो इस तरीके से हमारा ड्राई आइस यूज होता है फ्रीजर में,
और इसके अलावा यूज किया जाता है ड्रामास और स्टेज शोज में टू क्रिएट दैट पूरा धुआं वाला जो फील होता है, जो सीन होता है, वो क्रिएट करने के लिए भी इसको यूज किया जाता है कई बार. फाइन, सो विद दिस हमारा इंटर कन्वर्शन ऑफ स्टेट्स ऑफ मैटर कंप्लीट होता है विद द हेल्प ऑफ टेम्परेचर एंड प्रेशर. अब इसको यूज करके हम एक थोड़ा सा नया कंसेप्ट सीखेंगे, इवेपोरेशन. इवेपोरेशन और वेपराइजेशन, क्या ये सेम चीजें हैं या ये डिफरेंट चीजें हैं? ठीक है, तो ये एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ के जा रही हूँ आज की वीडियो में, जिसका आंसर आप अगले वीडियो में आपको मिल जाएगा. लेकिन तब तक आप इस पर थोड़ा सोचिए क्या डिफरेंस हो सकता है. एंड वन इम्पॉर्टेंट नोट, अभी वीडियो खत्म होने के बाद आई विल शेयर 3 क्वेश्चंस विद यू एज टुडेज होमवर्क. सो डू नॉट फॉरगेट टू राइट द आंसर्स फॉर दोस 3 क्वेश्चंस. ठीक है, आई विल बी शेयरिंग द आंसर्स इन आवर नेक्स्ट वीडियो. थैंक यू एंड हैव अ गुड डे.